लेफ्ट राइट लेफ्ट, लेफ्ट राइट लेफ्ट, राइट लेफ्ट। मेजर अब घर की सफाई करेगा। सफाई कर। लेफ्ट में कर, राइट में कर, आगे बढ़। अरे वाह मेरे मेजर साहब, घर की सारी धूल रहे हो छान। देखो भोले, मेजर साहब का सफाई अभियान। गुरु, सफाई करने का तो मुझे भी मन है। इस वैक्यूम क्लीनर से कितना मजा आएगा। अरे मेरे प्यारे भोले, मस्ती के गोले, ऐसा कौन सा काम है जिसमें तुझे मजा नहीं आता? जवान भोले सफाई की ड्रिल करेगा। ले लो वैक्यूम क्लीनर और भगा दो घर के दुश्मन मैल और धूल को। जवान लेफ्ट में सफाई कर, अब राइट में कर, अब पीछे मुड़, ऊपर देख। जवान छत साफ करेगा। साफ कर। अरे झिंगा लालाई, झिंगा लालाई, भोले कर रहे हैं मस्त सफाई। फाई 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 सफाई, फाई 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 सफाई, फाई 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 सफाई, फाई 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 सफाई, फाई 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 सफाई। सफाई देखो देखो वैक्यूम क्लीनर की सफाई है आई। अरे देखो देखो कचरे की शामत है आई। फाई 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 सफाई, फाई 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 सफाई, फाई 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 सफाई, फाई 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 सफाई, फाई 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 सफाई। जवान को काम से सस्पेंड किया जाता है। मेजर साहब कर दो भोले को माफ, क्योंकि उसका दिल है साफ। भोले ने की मेरी सफाई और मेरे कपड़े साफ। देखो गौर से देखो, भोले ने वैक्यूम क्लीनर भी खराब कर दिया। भोले ने वैक्यूम क्लीनर लाएगा और फिर से सफाई करेगा। जवान मार्च। जरूर करेगा, जरूर करेगा। मेजर साहब, आप 2 मिनट के लिए गुस्सा छोड़ दीजिए, हम 5 मिनट में आते हैं। मामा मिया, वेलकम टू ओरेगानो अल्बर्टा का मकान। यहाँ पड़ा है मेरे ग्रैंडपा का अजीबोगरीब सामान। हमें तो नो अल्बर्टा का मकान में लगा है सारी चीजों का मेला। ले लो जो चाहे, मगर छोड़ दो मुझे अकेला। कम ऑन, गेट लॉस्ट मामा मिया। गुरु, क्या क्लीनर है, इससे सफाई करने में मजा आएगा। अरे चलो गुरु, पहली बार दादाजी ने हाँ कह दिया। अरे वाह मेरे प्यारे भोले, तूने तो कमाल ही कर दिया रे। अटैक! दोनों जवान घर की सफाई करेंगे। सफाई कर। और मेजर विश्राम करेगा। विश्राम कर। अरे भोले, ये कैसा क्लीनर है रे? जैसे उस पर लगा मीटर उसकी उम्र है, बढ़ाते ही बढ़ जाता है। लगता है ये इसका हुनर है रे। गुरु, बड़ा मजा आएगा। चलो करते हैं सफाई शुरू। अरे भाग। अरे ये तो टॉमी टैंक को निकल जाएगा। अरे भोले,
ये तूने क्या किया रे? अरे इस वैक्यूम क्लीनर ने तो सब कुछ खींच लिया रे भोले। जवान ने अपनी ही आर्मी पर अटैक किया, उसका कोर्ट मार्शल करना पड़ेगा। अरे पहले दूसरा यूनिफॉर्म तो पहन लीजिए मेजर साहब। भोले वैक्यूम क्लीनर को यहाँ से बाहर ले जाएगा। ले जा। लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट। ये गाड़ी कैसे चलाऊं? इसे क्या हो गया? ओ हुजूर, ये गाड़ी ने क्यों बदला सुरूर? हट जा नजरों से दूर। जवान ये कैसा क्लीनर लाया? सारी आर्मी की बैंड बजा दी। जवान इस क्लीनर को यहाँ से ले जाएगा। ले जा। मेजर, इन पर कोई भरोसा मत जताओ, ये किसी काम के नहीं है। मैं इस वैक्यूम क्लीनर को ले जाता हूँ। भोले क्लीनर माइका लाल को देगा। माइका लाल को दे। क्या करूं गुरु? अरे मेरे प्यारे भोले, मेरे पूरी के छोले, कर दे तो क्लीनर को इसके हवाले, नहीं तो ये मेजर साहब हमें घर से निकाले। अरे दे दे, दे दे। आओ, आओ। डिशुम डिशुम, अब होगी बिशुम बिशुम या बिशक। अब आएगा मजा। ओह हुजूर, लगता है आपको अपना काम और किस्मत समझ में आ गई। गाना छोड़कर अब आप पूरे सुरताल नगर की सफाई करोगे। हट जा नजरों से दूर। मेरा गाना सुनकर लोग क्या करते हैं? सब भाग जाते हैं। ओ हुजूर, अब मैं गाना सुनाऊंगा और इस वैक्यूम क्लीनर से सबको रोक के रखूंगा। जाओ, जाकर सबको बुला कर लाओ। अब देखो मेरा कमाल, मैं सुनाऊंगा आप सबको एक गाना धमाल। क्या? नहीं नहीं, इसका गाना तो मैं नहीं सुनूंगा। यहाँ से चलो सामने से हट जाओ। इसका गाना बहुत खराब है। भागो भागो। आओ, अब इसे मैं फुल पावर पे चलाता हूँ। अरे ये क्या हो रहा है भोले? अरे ये माइका लाल बांगड़ू ने क्या कर दिया रे भोले? वैक्यूम क्लीनर उगल रहा है शोले और खींच रहा है सबको। ओले ओले। देखो गुरु, आज तक तो पापड़ के पीछे पापड़ बेन को भागते देखा है, आज पापड़ पापड़ बेन के पीछे भाग रहा है। अरे मेरे प्यारे भोले, कोई किसी के पीछे नहीं भाग रहा है। वैक्यूम क्लीनर ही सबको खींच रहा है रे बांगड़ू। इस तरह से तो पूरा सुल्तान नगर वैक्यूम क्लीनर के अंदर बच जाएगा। हाँ? अच्छा, उसके अंदर रहना कैसा होगा गुरु? अरे भोले बावले, सब खत्म हो जाएगा रे। कुछ करना पड़ेगा बांगड़ू। तो अब हम क्या करेंगे गुरु? अरे वही रे पुराना अपना बहाना, तेरा नाचना और मेरा गाना।
अरे तक दिन धितांग बाजे, गाए गुरु और भोले नाचे। है आई वैक्यूम क्लीनर की शामत है आई, है आई, अरे आई वैक्यूम क्लीनर की शामत है आई। अरे भोले कर तूफानी डांस, ठुमक ठुमक के कर तूफानी डांस। अरे लचक के ओए मटक के ओए कर तूफानी डांस। आई अरे आई वैक्यूम क्लीनर की शामत है आई, है आई वैक्यूम क्लीनर की शामत है आई। अरे वारे मेरे भोले, सबको इतनी बड़ी मुसीबत से बचाया। अरे वांगड़ू, तूने तो कर दिया वैक्यूम क्लीनर का ही सफाया। मैंने नहीं, हम दोनों ने गुरु।